तो व्हाट्स अप गाइस, मैं पहुंचाऊं पर आप देख रहे हैं मेरा चैनल। तो गाइस इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम इंस्टाग्राम रील्स था जो इंस्टाग्राम रील्स उसमें से हम ऑडियो को कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलो चलते हैं। और मतलब आपने काफ़ी ट्राई किया होगा, कई बार मैंने भी ट्राई किया था, मुझे नहीं मिला, फिर मुझे भी वीडियो ही देखनी पड़ी और तब मुझे जाके मिला। तो चलो हम भी देख लेते हैं कैसे इसे हम ऑडियो को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलो चलते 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 चलते। अब हम सबसे पहले चलते हैं हमारे इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं तो इस प्रकार से हमें फिर इंटरफेस मिलता है इंस्टाग्राम को, आप सबको पता होगा। तो अब हमें चाहिए रील्स, तो रील्स पे हम क्लिक करते हैं। तो रील्स में हम एक वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। 2 मिनट रुको, ठीक है। तो भाई जैसे इस भाई का जो ये रील्स की ऑडियो है इसको हम कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको ऊपर कैमरा निशान दिख रहा हो तो अगर आप इस पर क्लिक करके अगर आप इसकी ऑडियो लेना चाहोगे तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, क्योंकि आप पता होना चाहिए मुझे, आप थोड़ा सा बाद में मिला। तो अगर आप जैसे टिकटॉक, मैक्स प्लेयर और मोज ऐप की वीडियो आती है तो आपको कैमरा पे क्लिक करने के बाद में ऑडियो मिल जाता है, पर इंस्टाग्राम पे ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस तरफ ओरिजिनल साउंड, ये साउंड चल रहा है, इस पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद में आपको ऑडियो मिल जाएगा। आपको ये देखते लग जाता हूँ, थोड़ी सी आवाज़ कम कर देता हूँ ताकि मेरी आवाज़ एकदम क्लियर रहे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ऑडियो ले सकते हो। उसके बाद में नीचे आपको दिख रहा है यूज ऑडियो, यूज ऑडियो पे क्लिक करते हैं तो आपका सीधा फ्रंट या बैक कैमरा खुल जाएगा। उसके बाद में आप वीडियो बना सकते हो। तो आपको इस तरफ दिख रहा होगा, इस तरफ ये रहा भाई का ऑडियो, और मैं चला के दिखाता हूँ, ठीक है। इस प्रकार से आप कोई भी साउंड को ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम, और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।